I'm back. So it's Friday today and finally मुझे time मिल गया to shoot the video. So well, it's been a while since I posted the video, right? Yeah. I hope you all missed me. So guys, it's going to be an unboxing video for a watch from Lacoste. Well, it's going to be a request based unboxing. हाँ जी, one of my viewer actually requested for the unboxing of this watch. So थोड़े दिन पहले मैंने एक unboxing किया था from Lacoste. If you haven't seen that video, I'll be providing the link here. आप देख सकते हैं. So somebody wanted me to unbox a specific model from Lacoste, so I have the watch with me here. So the box is a cardboard box, very similar since it's a motion series. उन लोग के box का design same होता है. The model inside would be different, but the box is of this green and white combination, so it's pretty hard box. I mean like मुझे इतना खुशी नहीं हुआ है box के साथ because the cover is pretty loose. As you can see, बहुत जल्दी खुल रहा है. It shouldn't be like this because ऐसे में क्या होता है, वॉच अंदर बहुत हिलता है एंड दिस इज वॉट इज हैपनिंग विद दिस वॉच बिकॉज इट्स प्रीटी लूज. सो आई एम नॉट रियली हैप्पी अबाउट द बॉक्स हियर. सो लेट्स सी हाउ द वॉच लुक्स फ्रॉम इनसाइड. इट्स एक्चुअली प्लेस्ड ऑन अ वॉल. सो इसको बाहर निकालेंगे तो दिस इज द वॉच and let me just take it out. Well, this watch is famous for its glow feature, so we will be testing today कि actually में glow करता है या इन लोग की बस बातें हैं. So let's start. So this is how the watch looks. The watch, if you have seen it on the internet, you might feel कि कलर थोड़ा bright होना चाहिए reality में, but actual में जो इसका कलर है वो थोड़ा dull and dark shade में है क्योंकि उसमें ज़्यादा थोड़ा ग्रीनिश दिखता है बट एक्चुअल में थोड़ा ग्रेइश साइड में है. सो द कलर इज प्रीटी डिफरेंट इन रियलिटी. एंड जो इसके जो स्ट्रैप्स हैं, दीज आर लाइक सिलिकन स्ट्रैप्स एंड वेरी फ्लेक्सिबल. और इसका जो डायल है उतना भारी नहीं है. वेल, आई एम रियली हैप्पी अबाउट द डिज़ाइन. और जो इसका एक डिफेक्ट है जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है. वेल, इसके जो होल्स पंच्ड इन है, राइट, फ्यू ऑफ द होल्स आर pretty damaged here. अगर आप इसको पास से देखेंगे तो ऐसे लग रहा है कि ये यूज किया हुआ है वो, और थोड़ा इट्स अ बिट विदर्ड. सो आई एम नॉट लाइकिंग दैट. एंड वन मोर थिंग, जो एक्चुअली में इसका ग्लो फीचर जो आता है वो ये है कि इसके स्ट्रैप पे जो आपको डिजाइन दिख रही है, राइट, वो थोड़े फ्लोरेसेंट कलर में है. सो इट शुड आइडियली ग्लो एंड आई विल कम टू दैट लेटर. और इसके अंदर भी कुछ ज़्यादा फैंसी लुक नहीं है. वी हैव सिंपल लकोस्टे प्रिंटेड, उसका लोगो है एंड लाइक जो नीडल्स रहते हैं. इट हैज़ अ क्राउन हियर टू जस्ट मेक द एडजस्टमेंट्स. एंड जो इसका जो इसका क्लैस्प है वो भी सिंगल कलर में है. एज यू कैन सी जो कलर है इट्स लाइक अ सिंगल टोन. लेट मी ट्राई इट ऑन एंड सी कि एक्चुअल में कैसा फील होता है हाथ में जाके. सो दिस इज हाउ इट लुक्स. एंड ये जो डायल है मतलब मेरे हाथ के लिए थोड़ा बड़ा लग रहा है, बट अगर आपका हाथ थोड़ा वाइड है लाइक अ मैनली हैंड, देन आई थिंक दिस विल लुक गुड एंड एप्ट फॉर योर हैंड साइज. वेल, फॉर मी इट्स लुकिंग सुपर ह्यूज. एंड जो इसका जो स्ट्रैप है वो मुझे ठीक लग रहा है. वेल, जो मेरा रिस्ट साइज है उस पर परफेक्टली फिट हो रहा है एंड ये उतना हैवी नहीं है तो ज़्यादा लाइक yeah, there's no such restrictions. जो glow feature I'll test it at the end. So उसके पहले देखते हैं इस डब्बे में और क्या क्या चीज़ है. So it comes with a manual. यहाँ पे it has a manual along with it and ये water resistant है and like how you can actually set the time. It talks about the guarantee. It comes with a warranty. Blah blah blah. हाँ जी, इसमें और ज़्यादा कुछ है नहीं. So yes. So let's directly jump and see if it actually glows because लोग अगर खरीदेंगे कि ये ग्लो करता है. So let me just directly test if it actually glows या ये लोग just ऐसे फेंक रहे हैं. So lights out. So guys, actually I'm just sitting in front of the camera and I cannot see anything in the camera right now. Neither can I see the watch. That means it is not exactly glowing in the dark. तो इसका ये फीचर तो मतलब बेकार हो गया है. So एकदम यहाँ पे एकदम pitch dark it is. And I cannot see my watch here in the wrist. Neither can I see it in the camera. तो देखते हैं कि ये नियॉन लाइट में क्या पता, ये जो रेडियम लाइट्स होते हैं ना वो भी मेरे रूम में है. सो लेट्स ट्राई कि उसमें ये क्या पता ग्लो कर जाए. सो लेट मी जस्ट स्विच ऑन द रेडियम. वेयर इज इट? ओ माई गॉड, आई वॉज अबाउट टू फॉल. मैंने अपने रूम की जो रेडियम लाइट्स है वो ऑन कर दिए. इस लाइट में एक्चुअल में क्या होता है, जो चीज़ें थोड़ी भी नियोनिक या थोड़ा सा फ्लोरेसेंट होती है वो ग्लो करते हैं, बट
मुझे तो ये वॉच कहीं से भी ग्लो करता नजर नहीं आ रहा है. इफ यू कैन सी माई हैंड मूविंग फ्रॉम, आई डोंट थिंक कुछ भी इसमें ग्लो कर रहा है. वेल आई विल शो यू कि एक्चुअल में इस रूम में जो चीज़ सबसे ज़्यादा ग्लो कर रही है वो ये है. इफ यू कैन सी दिस पेन, एक्चुअली इट्स लाइक अ फ्लोरेसेंट ऑरेंज. ये चीज़ है जो एक्चुअल में ग्लो कर रही है पूरे रूम में, नहीं तो कुछ भी नहीं. ये वॉच तो मुझे लाइक 0% ग्लो नजर आ रहा है इसमें. सो अगर आप देख सकते हैं ये पेन तब भी थोड़ा बहुत ग्लो कर रहा है. दिस इज नॉट ग्लोइंग एट ऑल. बैक. सो आई वॉज टॉकिंग अबाउट दिस पेन. सो दिस वॉज एक्चुअली ग्लोइंग. कैमरे में भले ही उतना ज़्यादा नहीं दिख रहा था, बट एक्चुअल में बहुत ज़्यादा ग्लो कर रहा है. इफ़ यू सी इन रियलिटी राइट, ये बहुत ज़्यादा ग्लो कर रहा था इस लाइट में. जो बैकग्राउंड में रेडियम लाइट्स हैं वो आपको नज़र नहीं आ रहे हैं एनी विच वेज. सो ये वॉच मुझे नहीं लगता कि नॉर्मल ऐसे लाइट में या इनसाइड रूम में भी आई एम रॉन्ग. क्या पता आपको इसको धूप में एक्सपोज करना है तब इट ग्लोज, बिकॉज नॉर्मल इनसाइड हाउस इट्स नॉट ग्लोइंग. बिकॉज दिस इज द फर्स्ट टाइम आई एम ट्राइंग दिस वॉच. सो मुझे तो ये किसी भी एंगल से ग्लो करता नजर नहीं आ रहा है. इसको मैंने बहुत टाइम लाइक ऐसे मेन फोकस लाइट्स के सामने भी डाल के देख लिया कि मे बी क्या पता इस पर लाइट ज़्यादा पड़ने के बाद ये थोड़ा एक्टिवेट हो, बट नो, नथिंग सीम्स टू बी वर्किंग हियर. सो मेरे हिसाब से Lacoste, यू हैवंट डन जस्टिस टू द डिस्क्रिप्शन. गाइज, अगर आपको बस इसके वॉच के ब्रांड पे जाना है, नॉट द ग्लो फीचर, देन आई थिंक यू शुड गो फॉर दिस वॉच. एंड बट देन इसका जो कलर है, डोंट एक्सपेक्ट कि इट्स एक्चुअली अ ब्राइट ग्रीन. इट्स एक्चुअली थोड़ा ग्रेइश साइड में. एज फॉर माई टेस्ट, आई डोंट थिंक दिस इज गोना ग्लो, बट अगर आपने धूप में क्या पता ट्राई किया तो मे बी चल जाए. सो वो बाद में पता चलेगा कि एक्चुअली में धूप में चमकता है या नहीं चमकता. बिकॉज घर के अंदर भी तो लाइक देखिए, अगर इसको चमकना होता तो इट शुड ग्लो इवन इनसाइड द हाउस, राइट, नॉट जस्ट आउटसाइड. बिकॉज आउटसाइड एनी विच वे इट्स लाइक सनशाइन. सो देयर इज नो पॉइंट ग्लोइंग आउटसाइड. ये सो इन लोगों के हिसाब से जो इनका अगर आप प्रोमो देखेंगे ना, तो इसका जो एक्चुअल का ये जो डायल है वो तक ग्लो करता है. मुझे तो यहाँ इसके कुछ भी ग्लो, लाइक इवन लाइक इतना परसेंट भी मुझे ग्लो करता नहीं नजर आया. आई डोंट नो व्हाट दे आर डूइंग राइट नाउ. सो मेरे हिसाब से इट्स एन एब्सोल्यूट. सो फॉर मी लाइक पास और फेल, आई थिंक इट्स फेल फॉर द ग्लो फीचर. येस. So I hope you have enjoyed my video, and you who actually requested, I hope this helps, and I will see you in my next video. Bye.